बहुत बारीक काम है। हमारे करना पड़ेगा। हाँ सही बात। यार अगर इसमें गर्मी लग गया ना तो पिघल जाएगी। अच्छा ये इसका बना हुआ सिक्के का। अच्छा, सिक्के का बना हुआ है। सिक्के का बना हुआ है। हाँ, इसको फिर बाद में कलर भी करेंगे आप? इसको थोड़ा हल्का सा वो टचिंग कर, अच्छा अच्छा, टचिंग करते हैं। गोल्डन गोल्डन कलर। हाँ बिल्कुल।